देख रहे हो गाइस, इंजन का साउंड भी कितना प्यारा बन गया है। इंजन का ये कट गए, पीस भी कट गए। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सैफ और ये गाड़ी है मर्सिडीज क्लास 250। तो इसका करने जा रहे हैं इंजन ऑयल। इसके इंजन में जो है नॉइस है और इसका कोई पिस्टन है जो सीज कर गया है, तो उस पिस्टन को हम रिप्लेस करेंगे और साथ ही साथ आप देखेंगे कोई और तो दिक्कत नहीं है इस गाड़ी में, और उसके फिर ओवर ऑयल भी करेंगे। तो आपको आवाज़ सुनाते हैं, आवाज़ कैसी है इस गाड़ी में। रेस देना, आपको करीब से दिखा देता हूँ इस गाड़ी में कितनी साउंड है। और देखो पूरा इंजन हिंटिंग कर रहा है। रेस दो, हल्की हल्की रेस दो। चलो, तो इस गाड़ी में बहुत ज़्यादा हंटिंग है। कोई एक पिस्टन है जो सीज हो गया है बस। तो इस गाड़ी का अब निकालते हैं हम इंजन बाहर, उसके बाद देखते हैं इसमें कौन से पिस्टन में क्या दिक्कत आई है। आपको पूरी वीडियो में सब कुछ जानकारी दूंगा और जो जो डलेगा वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। तो चलिए करते हैं इस इंजन को ओपन, निकालते हैं इंजन से बाहर। आगे कंप्लीट फिटिंग हमने खोल दिया गाइस, ठीक है। अब निकालने जा रहे हैं इसका इंजन बाहर। फाइनली इंजन हमने बाहर निकाल दिया गाड़ी में से, ठीक है। गियर बॉक्स को हमने गाड़ी पर अटैच कर दिया। खोलते हैं। तो गाइस मैंने हेड इसके ऊपर से निकाल दिया है। तो ब्लॉक का ये पिस्टन देख रहे हो, ये एकदम प्रॉपर है और ये वाला नीचे जा रहा है, ठीक है। ये वाला एकदम प्रॉपर बराबर में है पिस्टन और ये वाला नीचे जा रहा है। तो इसकी जो बिगन वायरिंग होती है गाइस पिस्टन में जो लगी रहती है वो कट गई है ज़्यादा। ये देखिए, ये मेन वायरिंग है इसकी, हद से ज़्यादा कट गई है। ये मेन वायरिंग तो ज़्यादा नहीं कटी, लेकिन जो बिगन वायरिंग है वो इतनी ज़्यादा खिंच गई कि कनेक्टिंग रॉड ही काट दी। तो फाइनली गाइस पूरा इंजन हमने बाहर निकाल दिया है। इस पूरे इंजन को हमने अलग भी कर दिया है। तो हमारा फॉल्ट ये हमारी क्रैंक में था, ये क्रैंक कट गई हमारी, ठीक है गाइस। जैसे ये देख रहे हो पूरी क्रैंक कट गई है, ये क्रैंक कट गई है, ये वाली और ये वाली भी, ये तो हद से ज़्यादा कट गई है। तो हम क्रैंक को रिप्लेस नहीं करेंगे, क्रैंक यही चलेंगे। इसको पॉलिश करवा लेते हैं क्रैंक को, ठीक है। ये क्रैंक पॉलिश हो जाएगी, बाकी हमारे मैन विगन डल जाएंगे सारे, ठीक है। विगन डलेंगे और मैन वायरिंग डल जाएगी पिस्टन वाली। ये भी पूरे घिस गई है बहुत बुरी तरह से। तो इसी सब चीज़ की आवाज़ थी पिस्टन की सीज होने की इसके। इसको चलते हैं लेके खरादिए पे और इसको करते हैं पूरा रिप्लेस। मैन विगन वैन वायरिंग सारी चेंज करेंगे हम इसकी, ठीक है। ये पड़ा हमारा हेड, बाकी ये टाइमिंग का सारा सामान है। तो चलिए इसको लेके चलते खराद पे, इसको करते हैं ग्रैंड, इसके बनवाते हैं पीस। फिर जब पूरा रिपेयर होके आ जाएगा फिर आपको दिखाऊंगा मैं कितना क्लीन हो गया, सब कुछ ओके की रिपोर्ट। चलिए, और ये रखा है हमारा ब्लॉक, ब्लॉक का ये पीस है सारे यहाँ पे जो लगते हैं। ब्लॉक के नीचे का पार्ट्स बच गया गाइस, लेकिन बट क्या है कि इसके पीसेस सारे घिस गए। तो इसको करते हैं, लेके चलते हैं खराद की दुकान पे, इसको करते हैं रिपेयर। फाइनली गाइस गैराज में हमारे आ गए हैं ब्लॉक, ठीक है। तो इसकी क्रैंक जो थी वो ग्रैंड होके आई है। क्रैंक को हमने ग्रैंड करवा लिया है, ठीक है गाइस। अब इसमें हम पिस्टन डालेंगे। पिस्टन भी हमारे आ गए हैं। पिस्टन तो हमारे ओल्ड ठीक थे, बस 3 कनेक्टिंग रोड डली है, 1 2 3 ये कनेक्टिंग रोड डली है इसमें 3, और रिंगे हम नहीं डाल रहे हैं। और इसके साथ ही साथ ऑयल पम्प भी हम दूसरा डालेंगे। तो ये होता है इसका ऑयल पम्प। इसका ऑयल पम्प भी अभी हम चेंज करते हैं, ठीक है गाइस। तो इसको खोल के पूरे तरह से क्लीन करता हूँ पेट्रोल से,
उसके बाद वॉश करके फिर इसकी सारी फिटिंग करूँगा। ठीक है गाइस, चलिए करते हैं इसको ओपन और इसको वॉश करते हैं पेट्रोल से, उसके बाद इसको फिटिंग करते हैं। तो फाइनली गाइस मैंने इसमें क्रैंक टेक दिया है। ठीक है, मेन वायरिंग भी इसमें लगा दी है मैंने अब कंप्लीट, और इसमें भी फिट कर दिए हैं बैलेंसर में अपने। तो इसको कंप्लीट करता हूँ, इसको कंप्लीट करने के बाद फिर टाइट करता हूँ, उसके बाद क्रैंक हमारी स्मूथ घूमने चाहिए। तो चलिए गाइस कंप्लीट करते हैं। तो गाइस मैंने इसकी ऑयल रिंग बैठा दी और ये कंप्रेसर रिंग बैठा दी। तो ऑयल रिंग होती है, सेकंड रिंग होती है, फर्स्ट रिंग होती है। ठीक है, ऑयल रिंग, कंप्रेसर रिंग, टॉप रिंग, तो तीनों रिंग मैंने प्रॉपर बैठा दिए। तो इनका बैठाने का तरीका क्या होता है गाइस, ये जो ऑयल रिंग दिख रही है इसको इस साइड बैठाना है। ठीक है, ना यहाँ पे रखना है गसल पिन की तरफ और ना यहाँ पे रखना है, इसको यहीं पे रखना है। ठीक है गाइस, और ये यहाँ पे अपना ऑयल सेपरेटर चलता है और यहाँ पे भी नहीं रखनी चाहिए ऑयल रिंग, ताकि ऑयल अगर यहाँ पे रख देंगे हम रिंग पे कट, तो ऑयल यहाँ से चलेगा तो तुरंत इसके ऊपर से चले जाएगा, फिर हमारे गाड़ी स्मोक करने लगेगी। ठीक है, तो कभी भी इसका जो होता है इसको यहाँ पे रखे कट करो। और कंप्रेसर रिंग को आप थोड़ा गलन के बीच ले गए, ऑयल सेपरेटर लगता है मल्टीडीज का, इसके यहाँ से यहाँ रख सकते हैं। ठीक है, और टॉप रिंग को बीच में। ठीक है, इसको लगा के फिर इसमें ऑयल लगा के फिट करते हैं इसमें। ठीक है, चलिए सीधा फाइनली गाइस मैंने इसका इंजन के हेड टेक दिया। अभी इसके हेड के बोल्ट लगाने बाकी रह गए हैं। ठीक है, बोल्ट लगाता हूँ, फिर HLA रोकर लगाता हूँ, फिर कंप्लीट करता हूँ इसको। ठीक है गाइस, साफ कर सही है। तो फाइनली गाइस हेड भी कंप्लीट कर दिया, इसकी टाइमिंग भी हमने मिला दी है। ठीक है, इसकी टाइमिंग क्या रहती है, देखो इसकी कोई टाइमिंग नहीं है, इसकी कोई टाइमिंग नहीं है अडलर गेयर की, ना ये रहता है अपना ऑयल पंप। ठीक है, हमने ये भी नया डाल दिया, इस ऑयल पंप के चक्कर में ही दिक्कत आई थी। तो फाइनली गाइस हमने इसकी कैम वैम सब लगा दिए, ओके कर दिया। ठीक है, इंजन हेड कंप्लीट कर दिया हमने। तो इसकी टाइमिंग क्या रहेगी गाइस, टाइमिंग होती है हमारी, ये देख रहे हो ये एरो है, ये एग्जॉस्ट कैम है, ये एरो दिख रहा होगा आपको। इस एरो के सामने ये वाला कट लेना पड़ता है। ठीक है, इन दोनों के सामने ही ये कट लेना पड़ेगा। और क्रैंक की टाइमिंग हमारी ये रहेगी गाइस। ठीक है, दिख रहा है आपको, यहाँ पे टी होगा 10T, 10 0 और T, 0 और T होता है गाइस। ठीक है, इसके साथ ही साथ में मैंने यहाँ ये वाइट कलर का कलर लगा दिया, इसके साथ ही ये टाइमिंग रहेगी हमारी एकदम ओके की रिपोर्ट। और पहला और चौथा नंबर पिस्टन टॉप पे रहेगा। ठीक है, तो अब मैंने टाइमिंग भी मिला दी है इसकी, और राउंड करके घुमा के भी पूरी तरह चेक कर लिया। तो अब इसके लगाते हैं हम यहाँ की प्लेट, पीछे वाली टाइमिंग की टाइमिंग प्लेट लगाते हैं, और ये टैबलेट कवर लगा के पूरा कंप्लीट करते हैं। उसके बाद हम चलाते हैं गाड़ी में। ठीक है गाइस, फाइनली गाइस हमारी गाड़ी एकदम ओके हो गई, स्टार्ट हो गई है मर्सिडीज CDI। सेल्फ मारो, इंजन हमारा कंप्लीट हो गया, हाफ सेल्फ गाड़ी स्टार्ट है हमारी। ठीक है गाइस, इंजन एकदम कंप्लीट है हमारा, गाड़ी पूरी ओके हो गई है। बम्पर से लेके सारी कुछ चीज़ हमने लगा दी है, बम्पर से लेकर के इंजन विंजन सब कंप्लीट हो गया, और 1 रुपये की भी मिसिंग नहीं है गाड़ी में। ठीक है, इंजन हमारा एकदम ओके कंप्लीट हो गया है। ठीक है, जो इसमें नॉकिंग की आवाज़ थी वो नॉकिंग की आवाज़ भी चली गई है। रेस दे, और दे। इंजन का साउंड भी एकदम मस्त बन गया है।
ठीक है, तो इंजन हमारा कंप्लीट हो गया है, कम खर्चे में अच्छा कंप्लीट इंजन। ठीक है गाइस, अगर आपको भी हमारी सर्विस लेनी है तो गाइस कमेंट में कर देना, आपकी भी इंजन, गाड़ी का इंजन कोई भी कुछ भी दिक्कत होगी हम कंप्लीट करके देंगे। ठीक है गाइस, तो अब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। ठीक है गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे, बाय।